भाई एक सेकंड खाना गर्म हो जाता है पर प्लेट ठंडी रहती है। माइक्रोवेव है या कोई जादू? माइक्रोवेव के अंदर होता है एक बॉस डिवाइस मैग्नेट्रॉन, ये निकालता है माइक्रोवेव। माइक्रोवेव्स फूड के अंदर घुस के पानी के मॉलिक्यूल्स को क्रेजी डांस करवाते हैं और जब मॉलिक्यूल्स हिले हीट अपने आप जनरेट हो जाती है। इसलिए मेटल अंदर डाला तो चमचम स्पार्क्स माइक्रोवेव बोलेगा। भाई रहने दे, प्लेट ठंडी इसलिए रहती है क्योंकि ग्लास में पानी नहीं होता। तो नेक्स्ट टाइम याद रखना, माइक्रोवेव इक्वल्स जादू नहीं, साइंस का फुल स्वाग। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट करो।